दोस्तों इस लड़के के साथ ऐसा क्या होने वाला है आप लोग देख के सच मुझे हैरान होने ही वाले। तो ये लड़की इस गेम को खेलने आती है और ये पे 400 रुपया दे देती है इस गेम के लिए, मतलब इसको 400 रुपया देने वाली इस बॉक्स को लेने के लिए। जैसे लड़की बॉक्स फाड़ती है ये पे आप लोग देख के तो हैरान हो जाओ। ये लड़की भी ये पे खुश हो गया था, ये भी नहीं मीटो का एक बंडल मिल गया था इस लड़की को, यानी कि इसके अंदर बहुत सारे गिफ्ट है और ये लड़की बहुत ही खुश होकर यहाँ पे चली जा रही थी अपने गिफ्ट को लेके। दोस्तों लास्ट वाला लड़की के साथ आप लोग दोगे तो सच मुझे हैरान हो जाओगे और कहने लगो भाई सब इस लड़की को ऐसा ही होना चाहिए। ये लड़की इस बॉक्स को खरीद लेती है 700 रुपया तक। इस लड़की की बॉक्स के अंदर ऐसा क्या है आप लोग देख के सच मुझे हैरान हो जाओगे। दोस्तों मैं चाहता था कि इस लड़की के साथ ऐसा ही हो क्योंकि ये लड़की बहुत ही जिद्दी था, इसलिए इस लड़की के साथ ऐसा ही हुआ। तो सारे दोस्त मिलकर इस लड़की के मुंह पे यहाँ पे 8 टक्कर लगा दिया था। तो दोस्तों आप लोग भी इतना जिद्दी मत करना नहीं तो आपके साथ भी ऐसा